देखो आज मैं अपनी पूछी को भी मेरे साथ लेकर आई हूँ। हाँ हाँ ठीक है, आ जाओ आ जाओ। वाह क्या स्कूल है ये। आज अपना साथ पूची को लेके आ रही, कल ये अपना साथ सेडू को लेके आएगा। मैम इसको कुछ बोल क्यों नहीं रहे? ठीक है। हाँ, मैं वो डॉगी को भगाओ वरना वो मेरी कुची को कुछ कर देगा। कुत्ता को देख के ऐसा रिएक्शन बना रही है, अगर शेर को देख लेगी तो मर ही जाएगी। ये प्रिंसिपल का डॉग क्लास में कैसे आया? हट हट। चला गया डॉगी। ये भी सोच रहा है ये खेवड़ी क्या क्या हरकत करती है क्लास में।